अरे लल्ला, आशीर्वाद क्या, बोलो तो सपना ही दे देते हैं। जा रही सपना, कह रहा शादी करेगा तेरे से, जा ले जा सपना को, सपना तेरी, जा। अरे हम इनके बारे में नहीं बोल रहे हैं, मेरी एक गर्लफ्रेंड है जिसका बाप एक टकला नेता, वो सपना के बारे में बोल रहे हैं, उससे शादी करना है हमको। अच्छा अच्छा, ऐसे बोल रहा है ना लल्ला, हो जाएगा, सपना से शादी हो जाएगा। खुश रहो लल्ला, खुश रहो। चल सपना, तेरे से शादी नहीं करेगा, चल। है पागल, ज्यादा पैसा आ गया पॉकेट में, ज्यादा पैसा आ गया है। तुमको 500 रुपया दिए थे कि ट्रेन में रहेगा तुम्हारे पास पॉकेट में, 100 रुपया उसी लोग को दे दिया। जब तुमको कह रहे थे खिड़की की तरफ देखो, चाचा से भी पैसा नहीं मांगा, वो सिर्फ तुमसे मांग रहा था। उसको पता था बुढ़वा के तुम।